Now next one, another interesting example about conditional operator. Here we are testing priority between conditional operator and assignment operator. Assignment operator will gets least priority over the ternary or conditional operator. Before solving this expressions, applying priority rules. Priority rules के किस बात का सबसे पहले apply करना है highest priority. Overall देखा जाए इस process में total number of operators कितने found होता है. First one assignment, next one greater than equal means relational, again assignment, तो overall process में assigned and conditional, इसके अलावा क्या जो रहा है conditional operator, in that case highest priority किसका है सबसे पहले relational operator, then identify what is the first operand for greater than equal, first operand is x, what is the second operand for greater than equal, second operand is only 5, because x के केस में greater than के केस में first operand क्या only x, not a, that complete x, because assignment having least priority same as question mark is conditional operator also having least priority compared to relational, therefore only that one. Similarly next one, which one gets high priority, conditional operator, conditional operator के केस में conditional operator के लिए identify करेंगे operand part, first of all first operand for whatever comes before question mark highest priority, first case में पूरा session क्या है condition, लेकिन अगर z equals to assignment की बात करें इस केस में assignment का priority conditional से कम है, इसलिए assignment operator conditional operator के लिए कभी भी operand part नहीं हुआ, इस first part क्या है only up to highest priority not a least priority. Same as what is the second operand for conditional operator, second operand is only between question mark and colon, whatever comes inside or between question mark and colon is considered as second operand or true expression, this is first operand, this is second operand. Next one, after colon whatever having highest part means, अब इसके इसमें अगेन बात करें colon किसका part है conditional का, assignment is also separate operator, assignment और conditional में highest part किसका है conditional operator का, तो इसके लिए operand part क्या हुआ, operand part में किसी भी operator के लिए operand part consider होता only up to highest priority, but assignment having least priority, therefore इसके लिए operand part क्या हुआ only y. This is the third operand for conditional operator. In that case, सबसे पहले टेस्ट क्या हुआ? Condition. या तो condition true होगा या false होगा, लेकिन compilation से पहले का चेक करें logically. In that case, इस सबसे पहले टेस्ट क्या हुआ? Conditional और assignment. First of all, conditional operator. After that, assignment operator. जब इस conditional expression को solve करेंगे, तो conditional expression के place पर written क्या हुआ? Every operator. किसी भी एक्सप्रेशन में ऑपरेटर अप्लाई करने के बाद रिटर्न क्या होता है सम रिजल्ट इन द फॉर्म ऑफ वैल्यू, फाइनली इस ओवरऑल प्लेस पर रिप्लेस क्या कर सकते हैं, इस ओवरऑल प्लेस पर रिप्लेस क्या करेंगे सम वैल्यू और एनी वैल्यू लाइक दैट जेड इक्वल्स टू रिजल्ट ऑफ कंडीशनल, रिजल्ट किस फॉर्म में आएगा वैल्यूज के फॉर्म में, एनी वैल्यू देन अप्लाई क्या करेंगे असाइनमेंट इक्वल्स टू 200. कंडीशनल ऑपरेटर सॉल्व होने के बाद चांस किसको मिलेगा असाइनमेंट ऑपरेटर को, राइट टू लेफ्ट इस दोनों का प्रायोरिटी सेम, इसलिए राइट टू लेफ्ट सॉल्व करेंगे, राइट टू लेफ्ट के केस में इस असाइनमेंट के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑपरेंड क्या लॉजिकली वेरिएबल्स और वैल्यू, वैल्यू और वैल्यू में असाइनमेंट करना पॉसिबल नहीं, इस केस में रेज क्या हुआ कंपाइल टाइम एरर एल वैल्यू रिक्वायर्ड, इसे कोड कंपाइल होने के चांसेस ही नहीं है, अगेन चेक इन डिफरेंट वे. Suppose that if we are trying to solve this problem, first of all solving condition z equals to condition x greater than equals to 5, value of x is 10, 10 greater than equals to 5 condition becomes 10 greater than equals to 5 condition becomes true, true है तो इस केस में एग्जीक्यूशन किसका हुआ फर्स्ट एक्सप्रेशन और सेकंड एक्सप्रेशन, true, true पार्ट क्या है y equals to 100, तो इस केस में सबसे पहले चांस किसको मिलेगा y equals to 100, y equals to 100 जब सॉल्व होगा लाइक दैट ये रिटर्न क्या करेगा y equals to 100,
वाई में सबसे पहले क्या सम होगा इसके अकॉर्डिंग 100, ना वाई इज इनिशियलाइज्ड बाय 100, देन फाइनली से एक्सप्रेशन के प्लेस पर रिटर्न किया हुआ रिजल्ट, रिजल्ट के केस पर रिटर्न किया हुआ वैल्यू ऑफ वाई, ओवरऑल प्लेस पर रिप्लेस किया हुआ वैल्यू ऑफ वाई विच इज 100, देन इक्वल्स टू दैट वन 200। इसके जस्ट ऑन नेक्स्ट टाइम किसको चांस प्रोवाइड करेंगे असाइन में राइट टू लेफ्ट एसोसिएटिविटी के अकॉर्डिंग, और असाइनमेंट के लेफ्ट हैंड पार्ट में फाउंड क्या हो रहा है वैल्यू, और वैल्यू में वैल्यू असाइन करना पॉसिबल नहीं, क्या रेज होगा इस केस में एल वैल्यू रिक्वायर्ड कंपाइल टाइम एरर्स, एल वैल्यू रिक्वायर्ड। लेट सी सेम एक्सप्रेशन इन डिफरेंट फ्लेवर, सपोज दैट इस केस में असाइनमेंट इक्वल्स टू 200 ऐड नहीं कर, देन ये एक्सप्रेशन कैसा है वैलिड एक्सप्रेशन, बिकॉज इन दैट केस फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्व किया हुआ कंडीशनल ऑपरेटर, तो कंडीशनल ऑपरेटर केस में कंडीशन कैसा है फॉल्स, सॉरी वैल्यू ऑफ एक्स इज 10, 10 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 5, कंडीशन इज ट्रू, ट्रू है तो इस केस में अगेन ट्रू सेशन एग्जीक्यूट होगा, वाई में कैसा हो जाएगा 100, देन वैल्यू ऑफ y is replaced here 100, now next time 100 is also assigned to the x, x equals to also 100, x ka bhai, sorry this one, this result is assigned to the variable z, now z becomes also 100, it is valid case, same as another valid case, in previous case first case mein write kiya tha y equals to 200, agar aap same case mein means previous case mein कंडीशनल ऑपरेटर के लिए थर्ड ऑपरेंड कंसीडर हुआ था ओनली वाई, अगर इस केस में प्रायोरिटी कंट्रोल करते हैं यूजिंग कर्ली ब्रेसेस पेरेंथेसिस, देन ये केस कैसा अगेन वैलिड, नाउ थर्ड ऑपरेंड क्या हुआ इस केस में वाई इक्वल्स टू 200 नॉट ओनली वाई, इसलिए ये केस भी कैसा अगेन वैलिड लाइक दैट। फिर से टेस्ट करते हैं, देयर आर थ्री वेरिएबल्स एक्स वाई जेड विद इनिशियल वैल्यू 10 गार्बेज, टेस्टिंग दिस कंडीशन 10 greater than equals to 5, condition is true, true है तो इस केस में चांस किसको मिलेगा ट्रू सेशन, मीन्स फॉल्स सेशन कंप्लीटली रिमूव हो जाएगा, इस केस में 200 भी डिस्कार्ड हो जाएगा, देन वाई में कैसा नहीं हुआ 200, सॉरी वाई में कैसा नहीं हो रहा है 100, आफ्टर दैट वाई में 100 असाइन होने के बाद इस एक्सप्रेशन में इसका मीनिंग क्या हुआ लॉजिकली, नाउ लाइक दैट वाई के प्लेस पर रिप्लेस किया हुआ वैल्यू ऑफ वाई विच इज 100, नाउ सेम 100 इज असाइन टू द वेरिएबल जेड, देन फाइनल रिजल्ट इज 10, 100, 100।